आपकी ज़िंदगी में अगर कुछ अच्छा होने वाला होता है, आपका जीवन पलटने वाला होता है, तो एक शैतान पाशविक प्रवृत्ति का आदमी भी आपके लिए देवता बन जाता है। आज की कहानी कुछ इसी तरह की है। एक लड़का प्राइवेट जॉब पाता है, उसको पहली सैलरी मिलती है, वो बहुत खुश था। उसके दिमाग में था कि आज कुछ अलग करते हैं। उसके दिमाग में आया जो जीवन में नहीं किया, चलो आज पहली बार उसका भी आनंद लेते हैं। और वो एक कोठे पे जाता है। कोठा मालकिन से कहता है हमको लड़की दिखाइए। तो कहा अंदर चली जाइए, लाइन से लड़कियां खड़ी हैं, जो आपको पसंद हो आप उसके साथ समय बिता सकते हैं। तो जाता है, एक एक करके लड़कियों को देखता है और अपनी रिक्वायरमेंट जो उसकी थी, अपनी जो इच्छा थी, उसके मुताबिक उसमें कुछ अलग खोजने की कोशिश करता है लड़कियों में। इतने में एक आवाज़ आती है एक लड़की की कि भैया तुम कहाँ थे। बस लड़का जो है भौचक रह जाता है, मुड़ के देखता है तो बहुत ध्यान से देखने पे उसको उसी के गांव की एक लड़की, जो उसकी मुंह बोली बहन लगती थी, काफ़ी दिनों से गायब हो गई थी, मिल नहीं रही थी, वो दिख जाती है। वो उसके नज़दीक जाता है। वो लड़की धीरे से कहती है कि हम आपको सब कुछ बताएंगे, हमको बचा लो भैया, हम अंदर चल के आपसे बात करते हैं। उसके बाद लड़का लौट के मालकिन के पास आता है, कहता है हमें एक लड़की पसंद आ गई है, हम उसी के साथ समय बिताना चाहते हैं। वो मालकिन कहती है ठीक है ले जाओ। उस लड़की को लेकर वो कमरे के अंदर आता है। लड़की को देखते ही वो पहचान जाता है, वो लड़की निशा थी, जो उसके गांव से करीब 1 साल पहले गायब हो गई थी। वो निशा से कहता है कि निशा तुम्हारे माँ बाप ने बहुत खोजा, तुम कैसे गायब हो गई, क्या हुआ तुम्हारे साथ में। निशा कहती है भैया मैं बहुत संकट में हूँ, मैं बहुत परेशानी में हूँ, मेरे साथ क्या क्या बीती है एक किताब लिखी जा सकती है, इतने बुरे दिन हमने देखा है। हुआ ये था मित्रों कि निशा एक दिन अपने स्कूल जा रही थी। रास्ते में ही एक गाड़ी रुकती है। गाड़ी में उसको खींच लिया जाता है, 4 लोग बैठे थे, उसको लेकर गायब हो जाते हैं। इधर पुलिस FIR दर्ज होती है। लड़की की बहुत खोजबीन चलती है, नात रिश्तेदार जितने संबंधों में चारों तरफ खंगाला जाता है, लड़की का कुछ अता पता नहीं चलता है। लेकिन निशा फिर बताती है कि हम उसके बाद जब मेरी आँख खुलती है तो मैं इसी कोठे पर थी। उसके साथ 15 दिन तक मेरे साथ क्या क्या से क्या नहीं किया गया, हमको पूरी तरह से ट्रेनिंग दी गई, मैं आपसे क्या बताऊं। उसके बाद हमें इस नरकीय धंधे में धकेल दिया गया। मैंने कई बार कोशिश की यहाँ से भागने की, निकलने की, हमको बुरी तरह से पीटा गया। मेरी एक भी रणनीति, मेरा एक भी प्रयास काम नहीं आया। आज मैं देखिए मैं कैसे भोग रही हूँ, भैया प्लीज़ हमको निकालिए यहाँ से, इस नरक से किसी तरह निकालिए। इन दोनों के आवाज़ को एक दूसरी लड़की वहाँ पर जो उसके लिए नियुक्त थी, कि मतलब लड़कियों की देख रेख करने के लिए कहीं कोई षड्यंत्र न हो, दरवाजे के कोने से सुन रही थी। कुछ खुसफुसाहट की आवाज़ लगी, उसने अंदर से झांक के देखा तो लगा कि जैसे भाई बहन बैठे हैं, इस तरह का इनका व्यवहार था, लेकिन आवाज़ सुनाई नहीं पड़ रही थी उसको। उस लड़की ने तड़ाक से दरवाजे को ढकेला, अंदर आ गई और कहती क्या बात कर रहे हो तुम दोनों। निशा कहती है कि वैसे बात कर रहे हो। निशा वो कहती है जिस लड़की का नाम रुखसाना था, वो वहाँ पर इसी तरह, चूँकि वो काफ़ी पुरानी हो गई थी, वहाँ की मालकिन को, इसके ऊपर कोठे की मालकिन को विश्वास हो गया था। उस लड़कियों का अपना तो धंधा करती थी, साथ में सबका सुपरविजन करती थी। वो कहती है कि सच सच बताओ, अगर सच सच नहीं बताओगी कि ये लड़का यहाँ से जाएगा नहीं। वो लड़की निशा सच सच बताने लगती है। वो कहती है कि ये मेरा भाई है गांव का, मैं बहुत परेशान हूँ दीदी, यहाँ पे आई हूँ, ये हमको बचाने आए हैं और शायद मेरे दिन अब बहुर जाए। रुखसाना की आंख में आंसू भर आता है।
रुखसाना कहती है कि निशा, तुम्हें तो बचाने तुम्हारा भाई आ गया है, लेकिन शायद हमको बचाने कोई नहीं आएगा, क्योंकि 7 जन्मों तक कोशिश करे तो हमको नहीं बचा सकता। मैं इसे चक्कर में फंस गई हूं। मैं आज जिंदा हूं तो अपने पति के लिए जिंदा हूं, जिंदा हूं तो अपने छोटे बच्चे के लिए जिंदा हूं। मेरी सारी आस टूट चुकी है। मैं अब क्या करूं, मेरी समझ में कुछ नहीं आती है। वो कहती है उस लड़के से, भैया तुम इस लड़की को बचाओ, तुम इसके लिए देवता बनकर आए हो, लेकिन हमारे लिए भी प्रयास करो। तो पूछता है वो लड़का कि आखिर अपनी कहानी तुम बताओ। तो बताने लगती है रुखसाना कि मैं बांग्लादेश की रहने वाली हूँ। एक दिन मैं मार्केट गई थी अपने छोटे से बच्चे को छोड़कर, पति काम पर गए थे। लौटते समय जिस ऑटो पे मैं बैठी, वो ऑटो पता लगा कि वो गंतव्य तक ले ही नहीं जाएगा, गलत ऑटो पर बैठ गई हूँ। जैसे मैं उतरी और पैदल चलने लगी तो एक बाइक सवार हमको मिल गया। उसने कहा, बहन कहाँ जा रही हो? तो मैंने बताया इसी गांव में जाना है। तो कहता, मेरी गाड़ी पर आप बैठ जाइए। मैं भी परेशान थी, उसकी गाड़ी पे बैठ गई। कुछ दूर के बाद एक खंडहर जैसे मकान में ले गया, कहा पानी पी लेते हैं तो फिर तुम्हें लेके चलते हैं। वहाँ हमको लेके जाता है, वो हमको पानी पिलाता है। पानी में कुछ ऐसी चीज़ थी कि हमको नशा हो जाता, मैं बेहोश हो जाती हूँ। उसके बाद जब आँख खुलती है तो मैं पाकिस्तान से इंडिया आ चुकी थी। इंडिया में वही लड़का हमको मिलता है। मैं रोने लगती हूँ, भागने की कोशिश करती हूँ। वो लड़का मेरी बहुत पिटाई करता है और वहाँ पर 3-4 लोग थे। उसके बाद 15 दिनों तक हमारे साथ गैंग रेप किया जाता है और भी लड़के 4-6 थे। उसके बाद हमको ले जाके दिल्ली के एक कोठे पर बेच दिया जाता है और आज मेरी दशा आप देख रहे हैं। दिल्ली से कोठे के बाद अब मैं यूपी में कबाड़ी बाजार के कोठे पे आ गई हूँ। भैया मेरी मदद कीजिए, हमको बचाइए, आप इनको तो ज़रूर बचाइए। मैं कुछ कहने नहीं जा रही हूँ मालकिन से, जबकि हमको इसीलिए लगाया गया है कि मैं जो भी यहाँ पर सुपरविज़न करूँ लड़कियों का, और कोई भी तरह की शिकायत होती मैं उनसे कहूँ, लेकिन मैं कुछ कहने नहीं जा रही हूँ। लेकिन आप मेरे ऊपर दया कीजिए, थोड़ा मेरा भी ध्यान दीजिए। वो लड़का चक्कर में पड़ जाता है, उसका सारा नशा दूर हो जाता है। जितना उसके अंदर शुरूर चढ़ गया था, वो सोचता था कि हम चलेंगे, शरीर की गर्मी शांत करेंगे, लेकिन यहाँ पे तो मामला दूसरा ही हो गया। वो लड़का द्रवित हो जाता, भावुक हो जाता है। वो कहता, अच्छा तुम दोनों लोग यहीं पर रहो, मैं बाहर जाता हूँ और मैं कोशिश करता हूँ तुम दोनों लोगों को बचाने की। दोनों हाथ जोड़ती हैं, निशा भी जोड़ती है, रुखसाना भी जोड़ती है कि भैया उम्मीद करती हूँ कि बहुत जल्दी तुम आओगे। वो लड़का बाहर आता है, वो सीधे अपने मालिक के पास जाता है, मालिक से कहता है, सारी कहानी बताता है। मालिक बड़े पावरफुल थे। मालिक ने कहा, मालिक से कहता है कि आज आपने जो सैलरी हमको दिया उसके बाद मेरी नीयत ख़राब गई थी। मैं एक कोठे पर गया था, 2 लड़कियां बड़ी बुरी फंस गई हैं, उनका मैं पता लेकर आया हूं, कुछ मदद कीजिए आप। तो मालिक वो बड़े भावुक थे, उस लड़के को लेते हैं। उसके बाद तुरंत वहाँ के थाने के पास जाते, थाना या सच्चो के पास जाते हैं, उनसे सारी बातें बताती हैं। सच्चो एक महिला थी और वो महिला शालिनी चौहान नाम था। वो महिला तुरंत अपने उच्च अधिकारियों को सूचित करती है, ये एसएसपी डीएम से परमिशन लेती है। उसके बाद उस कोठे पर रट डाली जाती है। रट डाली जाती है चूँकि पता पहले से लड़के को पता था। निशा और रुखसाना को लेकर पुलिस वहाँ से आती है। रुखसाना के घर इन्फॉर्मेशन दी जाती है। चूँकि 2 देशों का मामला था, कुछ औपचारिकताएं निभाने के बाद रुखसाना को उसके पति को सौंप दिया जाता है। अपने पति से मिलती है, अपने बेटे से मिलती है, वो बहुत खुश हो जाती है। उसके बाद निशा चूँकि यूपी ही की थी, निशा के पिताजी को फ़ोन किया जाता है, उसके पापा जी, उसके भाई सब लोग आते हैं, निशा को लेकर जाते हैं। तो मित्रों, ये कहानी कैसी लगी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। हमारे हौसले को बुलंद करते रहिए, हमारे चैनल को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। इसी तरह से अच्छी स्टोरी लेकर मैं आपके बीच में आऊँगा। देखते रहिए अयोध्या दर्पण। धन्यवाद आपको।